हमारे साथ चलना होगा। की हैसियत से मैं तुम्हें नवाजती हूँ। मेरे प्रति थोड़ी सी निष्ठा मुझे अच्छी लगेगी। बकवास। देर से आने वाले पिल्ले भौंकते नहीं हैं। मैं चौराहे पर खेल रही थी। क्या इस बार जीती? जीत जाती। तुम अगर घोड़ों के डर से कंचों के खेल में नहीं जीत पाई तो फिर युद्ध में क्या करोगी? गनीमत है तुम भागी नहीं। तुम दोनों राजघराने के सदस्य हो, तो क्या तुमसे रत्ती भर भी प्रजा के प्रति सम्मान की आशा की जा सकती है? खासकर तुमसे। ये तुम्हारा कर्तव्य है, एक राजा और दादाजी के नाते। आज सुबह मैंने मोर हॉक की सेना को नहर पार करते देखा। वो चालाक है तो 100 दिन जाएंगे, अगर नहीं तो आपके 50 कैलिक जहाज यहाँ आ रहे हैं। बच्चे, हम युद्ध की बात कर रहे हैं। निल्फगार्ड के साथ। पर क्यों? अगर हम निल्फगार्ड से लड़े तो तुम्हारी नातिन राज करेगी। उसे परिस्थितियों को समझने देते हैं। हम हारेंगे नहीं, क्योंकि हम पे हमला नहीं होने वाला। वो बच्ची है। आपने पहला हौज-पस का युद्ध तब जीता था जब आप मेरी उम्र की थी। जिंदगी की तरह युद्ध के लिए हमेशा पूरी तरह तैयार रहना नामुमकिन है। अपनी तलवार हमेशा पास रखो और आगे बढ़ते रहो। आप मेरे साथ नाचना पसंद करेंगी? हाँ, ये जरूर करेंगी। आज मुझे आपकी बेटी की शादी का जश्न याद आ गया। उस रात जब आपने शादी के प्रस्ताव को स्वीकार किया और रजामंदी दी। मैंने अपने राज्य को बचाने के लिए किया। मुझसे गलती हो गई। वो आ चुके हैं। उससे शांति से इस रात का आनंद लेने दो। उसके लिए शायद आखिरी मौका हो। मेरा यहाँ कैद होना सही नहीं है। मैं जादू से आपको सुला सकता हूँ राजकुमारी। मेरी नानी ठीक तो होंगी ना? आप सलामत रहेंगी राजकुमारी। आप उनका खून है। सेब पेड़ से दूर नहीं गिरा करता। मेरी प्यारी बच्ची, संभल के। सिंड्रा पे हमला हुआ है। बेस्ट मर चुके हैं। निल्फगार्ड शहर में घुस गए हैं। क्या? नादान बच्ची, मेरी मौत इससे कहीं ज्यादा नाटकीय ढंग से होगी। वो दरवाजे तक पहुंच चुके हैं। ये कितनी देर टिकेगा? जितनी देर मैं टिकूंगा। निल्फगार्ड महल का द्वार कभी भी तोड़ सकते हैं। तोड़ डाला। उसे तहखाने में कैद रखा है। शायद नियति अब भी हमारा साथ थे। दूसरी सीख, जब रुकने का समय आ गया हो तो जान लो। आपने हार मान ली? निल्फगार्ड कैदी नहीं बनाते। मतलब इस वक्त हमारे लोगों को वो बहुत सारी यातनाएं दे रहे हैं। वो भाग गया। क्या हो रहा है? ऐसे कठिन स्थितियों में सिरिला, एक अच्छे शासक को हमेशा रहम ही चुनना चाहिए। भविष्य में तुम भी समझदारी से रहम ही चुनोगी। लाज़लो, इसका चोगा लेकर आओ। बहादुरी से काम लेना, वादा करो। तुम्हें भविष्य में बहुत मैं आपके बिना ये नहीं कर सकूंगी। हमें अब चलना चाहिए राजकुमारी। जाओ, दुनिया तुम पर निर्भर है। मैं आपसे प्यार करती हूँ। रिविया के गेराल्ड को ढूंढना होगा। वही तुम्हारी नियति है। समय हो गया है। निल्फगार्ड वाले अंदर घुस चुके हैं। समय हो गया है। निल्फगार्ड वाले यहाँ क्यों आए हैं? दुनिया इस पर निर्भर क्यों है? कसकर पकड़िए राजकुमारी। जिंदगी भर मुझे सुरक्षित रखा गया लाज़लो, क्यों?
है वहां? वहीं रुक जाओ। क्या ये जहरीले हैं? ओह, नहीं शुक्रिया, मैं ये नहीं खा सकती। मैंने 3 दिनों से किसी से बात नहीं की है। शायद जब कोई भागता है तो वो किसी की ओर जाता है, और मैं तो यहाँ किसी से दूर भागने की कोशिश कर रही हूँ। देखो, ये तो सिंट्रा का झंडा है। चलो, हम बच गए। कहाँ हो तुम? ठीक हो जाएगा। अफगान वापस ना आ जाए। ए लड़की, बीच में मत घुस। मुझे हाथ मत लगाओ। ये खाना रानी का दिया हुआ है। वो नर्क ने सड़े। ऐसे चोगे तो मेरे पिताजी ने सिले थे। जीवन ओजेल, सिंट्रा के रईसों के कपड़े वही सिलते थे। मुझे तलाश है रिविया की गेराल्ट की। आप उसे जानती हैं? अफसोस मैं नहीं जानती। और तुम्हारी माँ कहाँ है? और पिताजी? मैं बहुत छोटी थी जब उनकी मृत्यु हो गई। तुम तो वही हो। रुको। तुम्हारा नाम क्या है? फियोना। मैं कहाँ हूँ और मैं यहाँ तुम कैसे? रॉकीलॉन के जंगल में हो। मेरे पीछे आओ। तुम कहाँ जा रही थी फियोना? इतनी खोई खोई सी। मैं भाग रही थी युद्ध से। शुक्र है कि तुम जिंदा हो। रॉकीलॉन का पानी शक्तिशाली है। मेरा असली नाम सिरिला है, सिंट्रा की राजकुमारी। मुझे अपनी नियति खोजनी है। क्यों? क्योंकि तुम्हारी नानी ने ऐसा कहा था। अपने अतीत को भूल जाओ, हमारे साथ आओ, पानी पी लो और सब कुछ भूल जाओ। ये काम क्यों नहीं कर रहा? चलो, शानकायन ने तुम्हें बुलाया है। महारानी क्लांत है।
क्या वो काम कर रहा है? कलांथे की नातिन ब्रोकेलॉन के जंगल में है। हम यहाँ से पानी पीते हैं। भागो। इस पल तक तुमने जो भी किया है, बहस की है, सपना देखा है, अब हमारा है। ये सुबह भी। सिरी, ये अब से यहाँ पर रह सकती है। नियति की तलवार की दो धारें होती हैं। इसका क्या मतलब है? तुम्हें चुनना होगा, या तुम रुक सकती हो या अपनी खोज जारी रखो। तुम करना क्या चाहती हो? मोज़ेक, राजकुमार, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? मैं आपको आपकी सही जगह पर ले जाने आया हूँ। सिरी ने हमारे साथ रहने का फैसला किया है। मरते समय इनकी नानी की अंतिम इच्छा थी कि इन्हें रिविया के गेरोल्ड के पास जाना चाहिए। याद रखना, शक्ति का बोझ दर्दनाक हो सकता है। ध्यान रखो, तुम्हारी नियति तुम्हारे हाथों में है और किसी के भी नहीं। अब जाओ, तुम बहुत खास हो। गेरोल्ड है कौन? क्या नानी उसे अच्छे से जानती थी? उस रात से पहले उन्होंने कभी उसका जिक्र नहीं किया। ऐसा क्यों? जल्दी आप दोनों साथ होंगे। वैसे तुम हमले से कैसे बच गए? मेरा अपहरण करके बंधक बना लिया गया। फिर तुम बच के कैसे निकल गए? गेरोल्ड ने मुझे सिरी को लाने भेजा। मुझे कुछ सही नहीं लग रहा है सिरी। तुम्हें पता है जो लोग कैद से भागते हैं उनका क्या होता है? वो गायब नहीं हो जाते, उन्हें पकड़ कर वापस लाया जाता है। राजकुमारी, मैं भूल गया कि मैं आपके लिए ये लाया था। मेरी नानी का दुपट्टा। मुझे याद है हम वहाँ जाते थे, क्रैकन क्रीक के साथ बर्फ पर खेलते थे। कितना मजा किया करते थे ना हम वहाँ। आपको वो याद आता है? हाँ, बहुत ज्यादा। तुम्हें गठिया की तकलीफ थी, इसलिए ठंड अच्छी नहीं लगती थी। छोड़ो मुझे। मैंने मार डाला मोज़ेक को। मैं खास हूँ ना, मुझे नहीं पता कैसे और क्यों, लेकिन मेरे अंदर कुछ जरूर है। मार दो इसे। क्या? तो मैं ही मार देती हूँ। रुको, नहीं नहीं नहीं। सफेद लौ हमें साथ लाया है और आप हर एक चीज की कुंजी हैं। ये तुमने क्या किया? तुमने हमसे झूठ कहा। तुमने हमें नहीं बताया कि वो क्या है और क्या कर सकती है। बेवकूफ कहीं के। अगर मैं तुम्हारे साथ और रुका ना तो मैं भी मर जाऊंगा। तुम जहां भी जाती हो आतंक और मौत साथ लेकर चलती हो।
अब मैं और माफी नहीं मांगूंगी, बस बहुत हो चुका है ये सब। अब मुझे आगे बढ़ना है। तुम सही कह रही हो राजकुमारी, नया परिवार ढूंढो, इससे ज्यादा मैं तुम्हारा साथ नहीं दे सकता। तुमने हमारे लोगों को जंजीरों से छुड़ाया। मैंने खुद सफेद लौ तुम्हारे पास आते देखी। उसने तुम्हें ढाला, उसने चुना है तुम्हें। वो कुंजी है, लेकिन उसके कर्ता तुम हो। सैनिक इकट्ठा करो, उन्हें निराश नहीं कर सकते, फिर चाहे उसके लिए कितना खून क्यों ना बहाना पड़े। समुद्र तट पहुंचने में कितना समय लगेगा? तेज घोड़े के साथ 1 हफ्ता। और चल के जाने में? तुम्हें संभल के रहना होगा बच्ची। इस जगह अकेले रहना असुरक्षित है। मुझे एक चीज खरीदनी है, उसके बाद हम उस घोड़े पर सवार होकर घर लौट जाएंगे। इस महाद्वीप पे बहुत कुछ हो रहा है, हम साथ रहेंगे तो सुरक्षित रहेंगे, ठीक है? चलो बेटा, आप उठ जाओ। चलो यहाँ से चलते हैं। यहाँ पर क्या हुआ? वो मुझे लेने आए थे। तुम अब सुरक्षित हो, सब ठीक है। मैं तुम्हें घर ले चलती हूँ, सब ठीक हो जाएगा। वो यहाँ से दूर नहीं, पर नीलगार्ड वाले उत्तर में जाने की कोशिश में हैं। उनके पास यहाँ आने की कोई वजह नहीं है। सो जाओ बेटा। रिविया के घेरौल को ढूंढो, वही तुम्हारी नियति है। रुक जाओ। तुम्हें कुछ बताना है। मुझे भी। एक लड़की मिली जो अनाथ थी, वो पास ही के जंगल में थी। वो जंगल वाली लड़की हमेशा तुम्हारे साथ रहेगी, वो तुम्हारी नियति है। ढूंढो उसे। कहाँ जा रहे हो? नियति से जुड़े लोग एक दूसरे को ढूंढ ही लेते हैं। येनिफर कौन है?